दोस्तों नमस्कार। दोस्तों एक बार फिर से मैं आपके बीच में एक और यूनिक प्रोडक्ट लेके आया हूँ। दरअसल दोस्तों हर घर में आज के टाइम में कफ की प्रॉब्लम है, कफ गले से संबंधित प्रॉब्लम है। लेकिन हम उस दौरान क्या करते हैं, मार्केट में जाते हैं और कोई सा भी कफ सिरप उठा के ले आते हैं, लेकिन उसमें ये नहीं देखते हैं हम लोग कि उसमें शुगर की मात्रा, अल्कोहल की मात्रा पाई जाती है, जिससे हमें और भी ज्यादा प्रॉब्लम को क्रिएट करता है। इसी चीज को देखते हुए हमारी व्यंजन ग्लोबल ने एक बहुत अच्छा और यूनिक प्रोडक्ट को लॉन्च किया है, कफवेल। ये आयुर्वेदिक बेस पे तैयार किया गया, 16 जड़ी बूटी से मिलकर बना है और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। और दोस्तों अगर आप इसको यूज करेंगे तो सच में आपको 10 से 15 दिन के अंदर अंदर ही ये चीजें क्लियर हो जाएगी। ऊपर दिए गए स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, इस पे कॉल करें और हमसे संपर्क करें इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी लेने के लिए। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।